दोस्तों, ये आदमी कहीं जा रहा था। तभी ये नालायक डॉक्टर इस आदमी के पैर में तरबूजे का खोली लगा देता है और चेक भी खुद से ही करता है। तो ये आदमी पूछता है, डॉक्टर साहब जल्दी से बताइए, हमें क्या हुआ है। तो ये नालायक डॉक्टर अपने आदमियों को बुलाता और इस आदमी को ले जाकर चारपाइयों पे सुलाता है। आगे देखने से बेटे, पहले मैं भोलेनाथ जो इस बार अपनी मनोकामना पूरी करना चाहता है वो इस वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे और इसे अपने 5 सच्चे मित्रों में शेयर करे। जाते जाते कमेंट में अपना नाम लिखना मत भूलना।